Hello everyone, welcome to Manual Education. So today's video is basically on CMAT 2022 expected paper for GK and current affairs. So what we can expect? सबसे ज्यादा क्या आ सकता है, करंट अफेयर्स आएगा या स्टैटिक अफेयर्स आएगा? सो लेट्स सी एंड वॉच दिस वीडियो टिल द एंड. सो आई विल टेल यू द ईच एंड एवरी पार्ट इन डिटेल्स. सो आई हैव टू एनालिसिस, वन इज नथिंग बट 2021 का पेपर है एंड 2020 का पेपर है. सो लेट्स अंडरस्टैंड वॉट एग्जैक्टली वी कैन एक्सपेक्ट इन 2022. So can I get 25 out of 25 in GK section? So let's see in details. So big announcement for MBA aspirants. We have launched specific MBA entrance channel. So Manure MBA entrance, just you have to subscribe the channel immediately. So all the links are given in the description, as well as Manure launches batches for MBA CET 2022 and as well as CMAT 2022. So just you have to contact on this number 8828581455, or else you can contact on these three numbers for classroom coaching. If you wanted to join a Borivali center, then you have to contact this number, Vasai center and Dadar center. And if you wanted to join our live classroom program, then you have to contact on 8828581455, or else you can visit our website www.manureedu.com/mba-entrance. So I have two analysis. One is nothing but CMAT 2021 slot 1 and slot 2 analysis, and other is nothing but CMAT 2020 analysis. So let's see what we can expect in 2022. So if you see here, करंट अफेयर जो टॉपिक था उससे 14 टू 15 क्वेश्चंस पूछे गए थे, एज कंपेयर टू 2020 ओनली 5 क्वेश्चंस वर देयर. सो ये बहुत बड़ा डिफरेंस था. 2020 में बहुत लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के 5 टू 6 क्वेश्चंस आएंगे 2021 के लिए, जो जिन्होंने प्रिपरेशन किया था, बट द थिंग वॉज डिफरेंट. 5 की जगह पे 15 क्वेश्चन आ गए. सो दिस इज नथिंग बट ये बहुत अनएक्सपेक्टेड चेंज था. देन हिस्ट्री पे जस्ट 2 क्वेश्चन थे, यहाँ पे हिस्ट्री पे 5 क्वेश्चन थे. ज्योग्राफी एंड कल्चर पे 1 or 2 क्वेश्चन थे, यहाँ पे ज्योग्राफी एंड कल्चर पे 6 क्वेश्चन थे, मोस्टली बेस्ड ऑन द कैपिटल करेंसी, इसके क्वेश्चन बहुत ज्यादा थे. देन स्पोर्ट्स एंड ऑथर्स एंड बुक्स एंड इसके रिलेटेड बहुत क्वेश्चन थे, मतलब बुक्स और इसके रिलेटेड तो मतलब 6 क्वेश्चन थे ऑलमोस्ट. यहाँ पे तो सिर्फ 3 क्वेश्चन थे. पॉलिटी और इकोनॉमिक्स 1 or 2 क्वेश्चन सेम, यहाँ पे भी सेम वेटेज था. बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट अनएक्सपेक्टेड चेंजेस जो था वो है करंट अफेयर्स पे. सो वॉट वी कैन एक्सपेक्ट इन अपकमिंग 2022 एग्जाम्स? So we have to do balance preparation. So we have to do current affairs also and static affairs also. So static और दोनों में क्या करना है, मुझे 50-50 का weightage देना है. So we can expect कि ये current affairs 10 और 15 तक पूछ सकते हैं, और we can expect 5 भी पूछ सकते हैं. So that's why आपके mindset में आपको mindset यही पकड़ के चलना है कि कुछ भी हो सकता है. Okay, ये भी हो सकता है, there is a A scenario और there is a B scenario. So वो कुछ भी हो सकता है. So आपको prepare करना है current affairs throughout. Okay. लास्ट 6 मंथ्स आपको प्रिपेयर करना है. एंड द सेकंड थिंग इज नथिंग बट फॉर जीके और वी कैन से स्टैटिक पार्ट, यू हैव टू गो थ्रू ऑल दिस टॉपिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड कल्चर्स, स्पोर्ट्स, ऑथर्स एंड बुक्स और ऑल द थिंग्स यू हैव टू प्रिपेयर इन डिटेल. सो इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिक्स पे भी बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं. वी कैन एक्सपेक्ट यहाँ पे 1 or 2 क्वेश्चन आए. इट मे बी पॉसिबल कि 2022 में 4 or 5 क्वेश्चन आ सकते हैं. सो दैट्स व्हाई वी हैव टू प्रिपेयर थरोली, कोई भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है. ओके, so we have to do balance preparation. 50% we can expect from current affairs and 50% we can expect from static affairs. So let's see some questions, 2021 questions. So first question was related to science. Which of the following copper alloys is used for the manufacture of springs and suspension filaments in the electrical instruments? So iska answer aata hai phosphorus bronze. Okay, so is bahut sare questions puche the, science ke base pe question puche the. This is nothing but your engineering question. Ye to engineering ka question hai. Okay, this is not a common question जो मतलब आप साइंस के बुक में पढ़ के आपको आंसर आ जाएगा. सो दिस इज वन काइंड ऑफ इंजीनियरिंग बेस्ड क्वेश्चन. बुक्स एंड ऑथर पे मैंने बोला था आपको बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, तो उसमें से ये क्वेश्चन ले सकते हैं. तो वो ट्रांसलेटेड द बुक द स्टोरी ऑफ माई एक्सपीरियंस विद द ट्रूथ रिटन बाय एम के गांधी फ्रॉम गुजराती टू इंग्लिश. सो उनका जो नाम है महादेव देसाई. ओके, सो दिस इज वॉट यू कैन एक्सपेक्ट. यहाँ बहुत सारे क्वेश्चन थे, पॉलिटी के रिलेटेड क्वेश्चन थे. देन करंट अफेयर्स से ये मैंने 2 क्वेश्चन में आपको मतलब एक जस्ट एग्जांपल दिया है मैंने आपको. सो वी कैन एक्सपेक्ट सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस इन योर एग्जामिनेशंस. सो पेपर के 4 to 6 मंथ से प्रीवियस के जो करंट अफेयर्स थे वही ज्यादा पूछे थे. सो वी कैन एक्सपेक्ट सेम इन 2022 और वी कैन एक्सपेक्ट 2020 का पैटर्न. ओके, सो दैट्स व्हाई डोंट रिलाय ऑन एनी पैटर्न. भी ए पे रिलाय मत रहो और बी पे रिलाय मत हो, दोनों प्रिपेयर करो, उसी हिसाब से आपको प्रिपेयर करना है. इफ यू वांटेड टू जॉइन अवर एमबीए एंट्रेंस प्रोग्राम, देन वी हैव 2 बैचेस, वन इज नथिंग बट लाइव क्लासरूम एंड अदर इज नथिंग बट क्लासरूम कोचिंग. सो इफ यू स्टे नियर टू बोरिवली, वसई और दादर, देन यू हैव टू कॉन्टेक्ट ऑन दीज नंबर्स.
And if you wanted to join our online classroom program, then you have to contact on this number 8828581455. You can also follow us on social media. We have on YouTube specific MBA के लिए हम लोगों ने channel चालू किया है. So many of our MBA interest, you have to subscribe this channel immediately to get more updates. We are also on Facebook, Instagram and Telegram. Check the link in the description. Thank you so much and all the best.